हेलो गाइस, जेवा शेविंग मशीन के वर्कशॉप में मैं आके खड़ा हूँ। यहाँ पे इस भाई शमीम भाई ने सारे काम को पूरा कर लिया। अब यहाँ पे सिलाई निकाल रहे हैं मशीन का। देखिए कितना बेहतरीन सिलाई है। यहाँ से मशीन बनने वाली जितनी भी मशीन बनती है उसकी सिलाई बहुत बेहतरीन सिलाई रहती है। देखिए चलिए बढ़िया। जैसे भी चलाना चलाइए मशीन आराम से। 16 नंबर 14 नंबर स्विच है। जितने जो भी कपड़ा सीना है आराम से, नेट हो या कोई भी हो, सारे कपड़ा में आप ये यूज़ कर सकते हैं।